जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हैं सभी। आई होप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी अड्डा ऑफ CAPF बाय सेफ में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्टर 2022 की वैकेंसी के बारे में कि उसका जो टाइपिंग एडमिट कार्ड है वो जारी हो चुके हैं और टाइपिंग किस हिसाब से करें और किस हिसाब से आप टाइपिंग को क्लियर कर सकते हो। तो ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। ठीक है, ये एक तरह का रिव्यू मैं आपको बताऊंगा, जैसा कि पुराने CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का जो 2019 वाली जो भर्ती हुई थी उसमें जिस हिसाब से टाइपिंग का जो प्रोसेस चली थी, तो कैसे चली थी वो सारी प्रोसेस मैं यहाँ पे बताऊंगा। उसी हिसाब से जो बच्चे गलती करते हैं और जिन जिन गलतियों पे आपको मतलब सक्सेस पाना है, ठीक है, तो क्या आपको कदम उठाने हैं वो सारी चीज मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो को लास्ट तक देखें। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल है जो उसकी 2022 की जो भर्ती है इसका एग्जाम हो चुका था। सेकंड फिजिकल भी इसका हो चुका था, ठीक है, और इसका रिजल्ट भी जारी हो चुका है और इसका एडमिट कार्ड भी जारी हो चुके हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है दोस्तों, और आपके टाइपिंग टेस्ट अब चल रहे हैं और 9-10 तारीख से जो भी है टाइपिंग टेस्ट सभी के चालू हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो भाई जो हिदायतें हैं मैं वो आपको बताऊंगा, क्योंकि एक तरह से जब मैंने भी टाइपिंग किया था तो मुझे इन चीज़ों को पता है कि किस हिसाब से टाइप करना है। और कुछ बच्चों से रिव्यू भी मैंने लिया है कि जो CISF का जो लास्ट टाइम का जो एग्जामिनेशन है वो दे के आए हैं टाइपिंग टेस्ट का, तो किस हिसाब से वो पास होके आए हैं। ठीक है, तो वो सारी चीज़ मैं बताऊंगा। तो सबसे नंबर 1, ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, आपका जो बैक स्पेस का बटन है उसको कुछ दिन के लिए हटा दीजिए। ठीक है, सबसे मेन बात है बैक स्पेस का बटन आप हटा दीजिए। बेशक से CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में आपको बैक स्पेस दिया जाएगा, ठीक है, और इसमें आपकी 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड रहेगी इंग्लिश की और हिंदी की 30 वर्ड पर मिनट की। ठीक है, और बैक स्पेस के बटन को हटाने से आपको दोस्तों, जैसे आप बैक स्पेस मारते हो उससे क्या होता है कि एक तो जो है मिस्टेक डबल होती है, फिर टाइम भी आपका खराब होता है। ठीक है, तो पहले बैक स्पेस का बटन हटा दो और जितना गलती होती है होने दो, नो प्रॉब्लम, कोई इशू नहीं है, उसमें आपका और भी ज्यादा निखार आएगा। ठीक है, सबसे मेन बात है बैक स्पेस का बटन हटा दो बिल्कुल। चाहे वो सबसे मेन तो CRPF के लिए रहने वाला था, लेकिन CISF में भी अगर आपको पास होना है तो बैक स्पेस का बटन दोस्तों बिल्कुल हटा दीजिए। ठीक है, बैक स्पेस का बटन हटाओगे तो 3-4 चीजें आपके साथ होंगी। एक तो आपकी स्पीड बढ़ जाएगी, दूसरा मिस्टेक करना बहुत कम हो जाएगी। ठीक है, दूसरी चीज, थर्ड, तो आपको मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी जैसे भी आप काम करोगे वहां पे। ठीक है, मतलब एक तरह से किसी ऑफिसर्स के सामने या जो भी है वहां पे आपको सबके सामने वो टाइपिंग करना पड़ता है, तो इस हिसाब से भी आपको प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। ठीक है, तो ये चीजें हैं जो सोचने वाली है। बैक स्पेस का बटन बिल्कुल हटा देना दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सेकंड चीज है, आपको जो मटेरियल है वो मटेरियल आपको बाय हैंड मिलेगा। ठीक है, और पेपर पे मिलेगा। ठीक है, पेपर पे आपको मिलेगा, पेपर से आपको क्या है टाइप करना है उसको देख के। ठीक है, तो पेपर को देख के आपको टाइपिंग करना है, तो उसी हिसाब से घर पे भी उसी हिसाब की प्रिपरेशन करके पेपर को ही देखें। हम क्या करते हैं, पेपर को देखते हैं फिर कंप्यूटर में देखते हैं टाइप हो रहा है, फिर पेपर को देखते हैं फिर कंप्यूटर में देखते हैं, तो इससे क्या होता है दोस्तों, डबल मतलब डिस्टर्ब होता है इंसान, और क्या है कि कुछ और टाइप करना होता है और कुछ और टाइप कर जाता है। ठीक है, तो लाइनों की मिस्टेक वहां हो जाती है। तो पेपर पे आप सीन करें और पेपर को ही देखते रहें, पेपर पे ही ध्यान रखें। ठीक है, कभी कभी बीच में देख लें, मतलब 4-5 मिनट में, 2-3 मिनट में, कि कहीं पैरा कहीं और तो नहीं जा रहा। ठीक है, और वहां से देख ले कि चोरी निगाहों से एक तरह से देखे वहां पे। ठीक है, अपना जो भी है 2-3 मिनट बाद आपको देखना है तो चोरी निगाहों से उसको देखें कंप्यूटर को। बाकी बार बार जैसे कंप्यूटर को टाइप कर रहे हो वैसे देख रहे हो, तो इससे क्या है कि आपका फिर ना तो फ्लो बन पाएगा, ठीक है, टाइपिंग का, और ना ही आप टाइपिंग तरीके से कर पाओगे। ठीक है, थर्ड थर्ड क्या होता है दोस्तों, बच्चे क्या होते हैं, थोड़ा उनको क्या है उस टाइम पे घबराहट होती है। ठीक है, वो सोचते हैं, फिर घबराहट होने से उनका थोड़े हाथ भी कांपने लगते हैं। ठीक है, घबराना नहीं है दोस्तों,
ठीक है, घबराना नहीं है, क्योंकि घबराने से दोस्तों हाथ की टाइपिंग, हाथ का मतलब काम करना भी बंद हो जाएगा, हाथ कांपते हैं और फिर एक दूसरे की तरफ देखोगे और घबराओगे तो उससे फिर टाइपिंग आपकी होनी ही नहीं है, क्योंकि 50-50 जिसकी स्पीड रहती है ना, 50-50 की स्पीड, वो उन पे भी फिर स्पीड बन नहीं पाती। ठीक है, वो भी मैंने फेल होते हुए बच्चे देखे हैं, ठीक है, एग्जामिनेशन सेंटर में। ठीक है, तो आपको घबराना नहीं है, बिल्कुल सटीक रहना है और अपने जहाँ पे आप मतलब टाइपिंग की तैयारी करो वहाँ पे एक बंदे को मतलब खड़ा कर लेना, जैसे घर पे तैयारी कर रहे हो तो एक बंदे को मतलब अपने भाई को या बहन को किसी को भी खड़ा कर लेना, तब टाइप करना है। इससे क्या है कि आपका डर खत्म होगा, क्योंकि वहाँ पे अगर कोई ऑफिसर्स भी होंगे या कोई भी जो ऑफिशियल्स होंगे वो वहाँ पे आपके सामने खड़े हो जाते हैं वैसे, तो वहाँ पे फिर आपके हाथ डगमगा जाएंगे। इसलिए दोस्तों इससे आपको बहुत काफी फर्क पड़ने वाला है। ठीक है दोस्तों, अब है दोस्तों फोर्थ, टाइपिंग का जो टेस्ट है वो फॉर्मेट कैसा आएगा। ठीक है, फॉर्मेट, तो दोस्तों जो फॉर्मेट रहता है टाइपिंग टेस्ट का, उसमें क्या है कि ऊपर कुछ वर्ड्स तो क्या होता है थोड़े लंबे आते हैं, मतलब कम से कम 4-5 लाइन आपको इतनी डिफिकल्ट आएंगी कि आप ये कहोगे अरे यार ये तो बहुत टाइम लेगा। तो उसमें घबराना नहीं है, आपको क्या है उस शुरू में अपनी स्पीड थोड़ा कम रखनी है, हल्की रखनी है, चाहे उस 25 की स्पीड आ जाए। ठीक है, अगर आपकी 40 की स्पीड है तो बेशक से 25 की स्पीड आ जाए, शुरू में थोड़ी सी कम रखो और तरीके से एक्यूरेसी पूरी रखो। आपको पता है कि भाई 95% एक्यूरेसी आपकी होनी चाहिए। ठीक है, मतलब 350 वर्ड आप टाइप कर रहे हो तो 17 मिस्टेक्स आपकी क्या है, माफ होंगे। ठीक है, 17 मिस्टेक्स का यहाँ पे रिलैक्सेशन है, तो उससे क्या होता है दोस्तों आपका क्या है फिर एक्यूरेसी क्या है अच्छी आएगी। ठीक है, थोड़ा सा ये ध्यान रखें। ठीक है, तो दोस्तों एक्यूरेसी अगर आपको लानी है तो इसी तरीके से करना पड़ेगा, शुरू में थोड़ा धीरे और फिर बाद में फिर थोड़ा थोड़ा करके ऐसे ही धीरे धीरे एक्स्ट्रा मतलब टाइपिंग थोड़ा तेज करनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, तो हमेशा ध्यान रखना जो फॉर्मेट आता है, फॉर्मेट आपका शुरू में थोड़ा बड़े बड़े जो वर्ड्स आते हैं। ठीक है, ये बात ध्यान रखना, वो बच्चे को गुमराह करने के लिए वो चीजें आती हैं, डरना नहीं है, घबराना नहीं है। और कभी भी ऐसे नहीं करना है जैसे ठीक है आपने शुरू में धीरे धीरे टाइप किया, आपने 20 लाइन टाइप की, 20 लाइन के बाद या फिर आपने देखा कि आपने मतलब 200 वर्ड टाइप किए और आपके 5 मिनट हो गए, तो फिर वहां आप कहीं घबराने लग जाओ। तो ऐसे नहीं घबराना है कि भैया फिर घबरा के और फिर तुम आप जल्दी जल्दी मतलब टाइपिंग करने लग जाओ, तो इस टाइप से घबराना नहीं है। मतलब जो अपना वो है, जब आप शुरू में एक 20-25 की स्पीड मतलब या 30 की स्पीड जब करोगे तो धीरे धीरे आपका हाथ जम जाएगा, उसके बाद खुद आपकी उंगलियां चलेंगी दोस्तों, आपको फिर कोई प्रॉब्लम होनी नहीं है। ठीक है तो ये चीजें है, ये चीजें अपनी ध्यान देना। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों हमेशा देखना टाइम लिमिट को ज्यादा नहीं देखना है। ठीक है, क्योंकि दोस्तों टाइम लिमिट को हम जितनी बार देखते हैं ना तो उससे हमें कंफ्यूजन होती है। ठीक है, और फिर हम डिस्टर्ब से हो जाते हैं। तो टाइम को बार बार नहीं देखना है, एक बार शुरू में जैसे ही चला दिया आपने, चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो। ठीक है, उसके बाद हल्की सी चोरी निगाहों में एक बार या 2 बार बस, उसके बाद वो कभी नहीं देखना है, बिल्कुल टाइम देखना ही नहीं है। क्योंकि दोस्तों अगर लास्ट में भी आप टाइम देखते हो ना तो वहीं पे आपके वर्ड्स गड़बड़ा जाते हैं, फिर से आप माइनस करते हो उनको, बैक स्पेस मारते हो, फिर से आप टाइप करते हो। ठीक है, तो इसलिए ध्यान रखना है टाइम लिमिट को ज्यादा बार ना देखें। ठीक है, जो भी टाइमिंग वॉच वहां पे घड़ी वगैरह चलती रहती है वो वॉच ना देखें। ठीक है, ये आएगी बात समझ में। उसके बाद दोस्तों 2 मिनट के लिए वैसे हर कोई देता है कि कंप्यूटर आप अपना देख लीजिए, और जो कीबोर्ड है कीबोर्ड पे टाइप करके थोड़ा देख लीजिए। 2 मिनट के लिए एक ट्रायल क्लासेस होता है तो ट्रायल वगैरह वो देंगे। ठीक है, तो उस हिसाब से अपना ट्रायल देख लेना करके, अगर किसी वर्ड्स में या फिर किसी टैब में मतलब जो भी है कीबोर्ड के टैब में कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो आप वहाँ पे बता सकते हो, जो भी वहाँ पे सहायक कर्मी होंगे वो आपकी जो प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व कर देंगे। ठीक है, कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम लगती है तो बाकी बिना चिंता के तरीके से करना है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों गुरु मंत्र दोस्तों यही है, ये चीजें मैंने आपको बताई। और दोस्तों अब टाइपिंग का, जिसका टाइपिंग स्पीड कम आ रहा है, ठीक है, उसके लिए तो भाई यही है, जितना ज्यादा से ज्यादा टाइप करो वो बेटर है, और बैक स्पेस को हटा के। अब ये है, बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जिनका टाइपिंग स्पीड आते आते खराब हो जाता है। ठीक है, जैसे ही मतलब एग्जामिनेशन आएगा उसके आते आते खराब हो जाता है, तो उस चीज पे ध्यान नहीं देना है। ठीक है, उस टाइम पे टाइम ज्यादा नहीं लगाना है, जैसे ही मतलब आपका एग्जामिनेशन आता है 1-2 दिन पहले तो ज्यादा टाइम नहीं लगाना है दोस्तों, सीधी सी बात है भाई, टाइम नहीं लगाओ, क्योंकि उस टाइम पे टाइम ज्यादा खराब होता है। ठीक है, बट एक चीज आपको करनी है, जिस दिन आपका एग्जामिनेशन हो उस दिन उससे 1 घंटे पहले या आधे घंटे पहले जैसे भी भैया अपना एक बार टाइपराइटर से अपना टाइपिंग जरूर कर लेना। ठीक है, कीबोर्ड पे नॉर्मली जरूरी नहीं है किसी चीज में लगा हुआ,
फॉर्म वगैरह में भी लगा सकते हो या वैसे भी कर सकते हो। तो अपना एक बार टाइपिंग करके देख लेना। उससे क्या होगा, आपकी आंखें जो ये हाथ है ना, हाथ वगैरह है वो बैठ जाएंगी, आंखें भी बैठी रहेंगी, कोई दिक्कत नहीं है। सब चीज सही तरीके से वो जम जाएगा। ठीक है, तो प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। जितना आप प्रैक्टिस करोगे, जिसकी स्पीड नहीं आ रही है 1 घंटा प्रैक्टिस करो, 2 घंटा करो। ठीक है, टाइमिंग थोड़ा छोड़ दो, क्योंकि स्पीड बढ़ाने के लिए आपको थोड़ा सा टाइम को, इरेगुलरिटीज को थोड़ा देखना पड़ेगा। क्योंकि टाइमिंग जो आप लगाओगे वो एकदम फ्रेश माइंड में लगाना। जैसे आपने 1 घंटा टाइप कर लिया, अगर आपको 10 मिनट का टेस्ट लगाना है तो वो बिल्कुल फ्रेश माइंड में, मतलब 15-20 मिनट का गैप ले लो और उसके जस्ट बाद फिर टाइपिंग करो। ठीक है, और अब अगर आप करते हो कि 10 मिनट टाइप कर दिया, फिर टाइम देगा, फिर 10 मिनट टाइप किया, फिर आपकी गलती भी ज्यादा होंगी, टाइम भी वैसा आएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा गैप देना है, 2-2 मिनट का गैप देना है, उठ के चले जाना है कहीं इधर उधर, तो इस हिसाब से आपको टाइपिंग करनी है। ठीक है, ये चीज ध्यान रख लेना। बाकी जो ये हिदायतें हैं, ये सारी चीजें मैंने एक जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है जो बंदों का, जो जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो चीज करके आपको बताया है। ठीक है, क्योंकि ये हमारे साथ भी होता है, ये सभी के साथ होता है। ठीक है, और जो उस टाइम पे जो घबराहट वगैरह को छोड़ देता है, मतलब वहां पे फ्री ऑफ माइंड आपको एग्जामिनेशन देना, फ्री ऑफ माइंड आपको टाइपिंग करना है। क्योंकि आप फ्री ऑफ माइंड करके कर चलोगे तभी वहां हो पाएगा। अगर आप पहले से ही चिंता करने लगोगे, घबराने लगोगे वहां पे जाके, तो फिर वहां पे जो 50 और 55 स्पीड वाले भी है ना, वो भी रह जाते हैं दोस्तों। ठीक है, उनका भी फिर सिलेक्शन नहीं हो पाता टाइपिंग में, वो भी रह जाते हैं। तो ये चीजें हैं कि जो एक इंसान को थोड़ा सा परेशान कर देती हैं। तो इनको ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, बस ये सोच लेना है कि अब नहीं तो अब कभी और होगा। मैं तो बस देने जा रहा हूँ, मतलब अपना कर्म करते रहो, सिलेक्शन 100% होगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा करें, शेयर करें और थोड़ा लाइक का बटन दबा दें, क्योंकि लाइक का और शेयर करने से हमारी वीडियोस यूट्यूब रिकमेंड करता है, रिकमेंड करने से थोड़ा सा हमें मोटिवेशन आता है, और मोटिवेटेड होकर हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो बनाते रहेंगे। जय हिंद।